5 अमेजिंग फैक्ट अबाउट एलिफेंट्स। अफ्रीकी वन हाथियों की सबसे बड़ी जनसंख्या अफ्रीका के गैबोन में पाई जाती है। वुली मैमथ हाथियों की वो आखिरी प्रजाति का हिस्सा थी जो आज से लगभग 10,000 साल पहले विलुप्त हो चुकी है। किसी समय दुनिया में हाथियों की कुल 11 प्रजातियां हुआ करती थी, लेकिन वर्तमान समय में केवल 3 प्रजातियां ही बची हैं। हाथियों का बुद्धि का स्तर डॉल्फिन और बंदर के समान होता है। एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा लैंड एनिमल एशियाई हाथी है। क्या आप जानते हैं कि ये एशिया महाद्वीप के किन किन देशों में पाया जाता है? कमेंट करके जरूर बताएं।